आज हमारे पास अपाचे 160 4V आई है 160 से थी। इसमें कस्टमर टाइमिंग चेंज की आवाज़ बता रहा है। इसमें देखते हैं पहले कितनी चली है गाड़ी। ये चलिए 45,679। अब इसको खोलते हैं एक बार स्टार्ट करके, इसको देखते हैं आवाज़ इसकी कैसी है। देख रहे हैं दोस्तों, ये आवाज़ आ रही है ना, देखो। इसको खोलते हैं, देखते हैं टाइमिंग चेन में। इसका निकालते हैं इंजन ऑयल, बोल्ट। ये 16 नंबर के इसमें बोल्ट लगा हुआ है। इसको खोलते हैं, ये इसमें से ऑयल हमने निकाल दिया है। दोस्तों दिख रहा होगा आपको, गाड़ी में ऑयल बिल्कुल पूरा निकला है। अब इसकी सीट खोलते हैं, साइड कवर खोल लेते हैं इसके। साइड कवर दोस्तों एक पे चैनल लगा हुआ है। दोस्तों हमने साइड कवर निकाल दिया इसका। अब खोलते हैं इसका मैग्नेट। ये देख रहे हो आप, यहाँ देखो, ये इसकी पैकिंग बिल्कुल लीक हो गई है। फिर ये पैकिंग भी चेंज कर देंगे, ठीक है ना, ताकि ऑयल लीक ना हो यहाँ से। अब इसे खोलते हैं मैग्नेट। खोल लेते हैं पहले गियर लीवर। देते हैं टंकी। ये फ्यूल पंप का ये पाइप लगा है जो थ्रोटल बॉडी में गैस के, ये लोग दबा के इसको निकालते हैं पहले पाइप। ये हमने इसका पाइप निकाल दिया है, ये फ्यूल इंजेक्टर का। इसकी तार निकाल देते हैं फ्यूल गैस की। ये दोस्तों निकाल देते हैं इसका पंप का पाइप। निकाल देते हैं टॉप कवर। टॉप कवर में 8 नंबर के 4 बोल्ट लगे हुए इसमें। निकाल देते हैं चारों, ये 8 नंबर के बोल्ट निकाल देते हैं इसके। अब इसके ये खोलते हैं पिकअप कॉइल, इसकी एसटी कॉइल। ये एसटी कॉइल है जो गाड़ी को करंट देती है, स्पार्क प्लग को। देते हैं इसका कवर। इसको निकाल देते हैं कवर इसकी। देख रहे हो क्या हालत हो गई, बिल्कुल इसमें जम गया है ऑयल। इसको आपके अंदर दिखाते हैं, देखो ये इसकी पैकिंग, ये पैकिंग भी ख़राब हो चुकी है इसकी। अभी इसकी खोलते हैं टाइमिंग चेन। ये टाइमिंग इसकी चेंज करनी पड़ी, टाइमिंग चेन ख़राब हो गई है। इसमें लगा है 6 नंबर का लंकी का बोल्ट। निकाल देते हैं ये पाइप। अब इसका ये खोलते हैं टेस्टनर। इसका 8 नंबर के 2 नट लगे हुए हैं यहाँ पे। निकाल देते हैं टेस्टनर। देखो टेस्टनर ये रहा इसका, टाइमिंग चेन का टेस्टनर है ये। इसका खोल देते हैं ये कवर। इसमें 2 नट लगे हुए हैं 10 नंबर के स्क्रू। दोस्तों ये देखो बिल्कुल बहुत ऑयल जम गया इसमें। ये सेल्फ की घरारी इनकी दोनों, ये बूसेस के ये पिन है। 17 नंबर का बोल्ट खोलते हैं, ये मैग्नेट है इसकी। अब ये 17 नंबर बोल्ट खोल के इसको बाहर निकालते हैं। 17 नंबर की गोटी। अब ये मैग्नेट खोलने के लिए इसका कूलर लगाते हैं। अब इसकी निकाल देते हैं मैग्नेट। ये इसकी देखो मैग्नेट। इसकी वन वे देख लेते हैं। वन वे है देखो दोस्तों, बिल्कुल वन वे बिल्कुल ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो इसकी टाइम चेन बिल्कुल ये ख़राब हो गई है।
अब इसका ये खोलते हैं 6 नंबर का लंकी बोल्ट। ये चूड़ी इसकी हमेशा उल्टी रहती है और बहुत जो मैकेनिक मेरे भाई हैं ये खोल देते हैं कि सीधी चूड़ी ख़राब हो जाता है। ये हमेशा इसकी उल्टी चूड़ी खुलती है। 6 नंबर की लंकी। ये रहा दोस्तों, देखो 6 नंबर लंकी बोल रहे हैं उल्टी चूड़ी है ये। अभी इसकी निकालते हैं प्लेट। ये दोस्तों देखो इसकी प्लेट है, टाइमिंग प्लेट। निकाल देते हैं टाइमिंग चेन। टाइमिंग चेन निकाल दी है, बिल्कुल ख़राब हो गई है टाइमिंग चेन ये। तो ये टाइमिंग चेन अब हम लेके आए, टीवीएस की ओरिजिनल टाइमिंग चेन है। अब इसको इसमें डालते हैं। ये रही दोस्तों देखो नई टाइमिंग चेन है ये। तो पुरानी टाइमिंग चेन है, ये देखो नई टाइमिंग चेन है। अब इसको टाइमिंग ये पुरानी को हटा देते हैं, नई टाइमिंग चेन अब इसमें डालते हैं। ये टाइमिंग चेन देखो हमारे यहाँ पे आ गई है। अब इसको क्रैंक पे चढ़ाते हैं दोस्तों। ये देखो हम टाइमिंग चेन इस पर चढ़ा देते हैं इसकी क्रैंक पे। ये है इस पर, ये चढ़ा दिया अभी इसमें इस पर दोस्तों। अब इसकी मिला देते हैं टाइमिंग। दोस्तों देखो ये मैंने इसकी टाइमिंग मिला दी बिल्कुल। ये देखो ये निशान दिख रहा है ना आपको, ये निशान है और एक निशान, ये दोनों ने ये बिल्कुल सेंटर में चाहिए, इसकी टाइमिंग नहीं है। अब मिलाते हैं ऊपर की टाइमिंग यहाँ की दोस्तों। ये लगाते थे इसकी टाइमिंग प्लेट। तो इसकी टाइमिंग भी मैंने मिला दी है। इसकी टाइमिंग ये है, ये दिख रहा हो ना आपको, ये कट दिख रहा ना, ये निशान है। ये इसकी टाइमिंग यहाँ पे है, एक टाइमिंग इसकी ये, एक टाइमिंग इसकी यहाँ पे ये, एक टाइमिंग देखो ये यहाँ पे, एक टाइमिंग इसकी है यहाँ पे, ये रहे टाइमिंग चेन। तो इसकी टाइमिंग भी मैंने मिला दी है। इसकी टाइमिंग ये है, ये दिख रहा हो ना आपको, ये कट दिख रहा ना, ये निशान है। ये इसकी टाइमिंग यहाँ पे है, एक टाइमिंग इसकी ये, एक टाइमिंग इसकी यहाँ पे ये, एक टाइमिंग देखो ये यहाँ पे, एक टाइमिंग इसकी है यहाँ पे, ये रहे टाइमिंग चेन। ये लगा देते हैं। इसका उल्टी चूड़ी का बोल्ट है ये, 6 नंबर का लंकी का। इसको टाइट कर देते हैं अब दोस्तों। इसको फुल टाइट कर देते हैं इस लंकी बोल्ट को। ये हमारा फुल टाइट हो गया दोस्तों। अभी इसके हम रबड़ निकाल देते हैं इसका। ये देखो ये है ना जैसे लंबा, इसको एडजस्ट करते हैं। ये देखो ये छोटा हो गया ना, ये हमने एडजस्ट कर दिया है। अब इसको लगा देते हैं यहाँ पे। अभी इसके लगा देते हैं 8 नंबर के दोनों बोल्ट। तो इसकी पैकिंग में अच्छे से सफाई कर देते हैं। दिख रहा है आपको बिल्कुल, मैंने अच्छे से मैग्नेट की पैकिंग साफ़ कर दी है। दिख रहा है बिल्कुल ओके रिपोर्ट में साफ़ कर दिया है। अब ये सारा धुल देते हैं इसका जो सामान है। ये आप बिल्कुल जम गया, इसमें कचरा जमा हुआ, ये सारा साफ़ करते हैं अच्छे से इसको। और ये मैग्नेट वाला अच्छे साफ़ कर देंगे ये दोस्तों। इसको हम अच्छे से पेट्रोल निकाल के धुल देते हैं। मैंने सारा सामान धुल दिया इसका अपाची का। ये मैग्नेट प्लेट भी और ये देखो स्टार्टर प्लेट, सारा बिल्कुल नीटली क्लीन कर दिया। ये कवर वगैरह देखो आप, ये देखो बाकी इधर ये बिल्कुल साफ़ कर दिया। फिर टाइम वगैरह मैंने सेट कर दिया। इसको मैग्नेट वगैरह लगाते हैं। मैंने मैग्नेट लगा दिया इसमें अच्छे से। लगा देते 17 नंबर का इसमें नट। ये लगा देते हैं इसकी सेल्फ की पत्ती, ये यहाँ पे लगेगी, यहाँ पे ये पत्ती लगा दी मैंने यहाँ पे। अब इसके लगाते हैं गरारी और बूश। ये लगा देते हैं बूश इसका। ये देखो सेल्फ की मोटर लेके जब ये मोटर चल जाए ना तब ये घूमता है, फिर इस पर ये पूरी मैग्नेट घूमती है। फिर ये तो लगा देते हैं इसके दोनों डावल, एक डावल इसके यहाँ पे लगेगी।
एक डाल देखो आप, उसके यहाँ पे लगेगी। एक डाल मैंने इसकी यहाँ के यहाँ पे लगा दी, ये लगा दी। इसकी लगा देते हैं मैग्नेट की पैकिंग। ये पैकिंग मैंने अच्छे से लगा दी है। लगाते हैं स्टार्टर प्लेट कवर इसका। पैक होगा अच्छे से भी है। नंबर 9 बोल्ट है, इसमें मैग्नेट में इसके लगा देते हैं कवर में। अच्छे से टाइट कर देते हैं। अच्छे से मैंने इसको टाइट कर दिया है। मतलब इसमें पैकिंग पे बॉन्ड लगा देते हैं ताकि वो लीक ना हो। तो इस पर ये पैकिंग लगा देते हैं, टॉप कवर की पैकिंग। दोस्तों अब इसका कवर लगा देते हैं। दोस्तों अभी इसके कवर के बोल्ट लगा देते हैं। सारे बोल्ट टाइट कर देते हैं 10 नंबर के। इसकी लगा देते हैं वेस्टिक ऑयल। ये 8 नंबर के, इसमें 2 नट लगे हुए हैं। दोस्तों ये लगा दें इसका प्लग फिल्टर। बॉल फिल्टर ये 8 नंबर के, यहाँ पे 3 नट लगे हुए हैं। ये दोस्तों देखा वो इसका ऑयल फिल्टर। ये इसका ऑयल फिल्टर, ये देख रहे हो बिल्कुल ये ख़राब हो गया। देखो अब इसके हम अच्छे से सफाई कर देते हैं। दूसरे बिल्कुल अच्छे से हमने इसको सफा कर दिया है। तो हम नया डाल देते हैं ऑयल फिल्टर। डाल देते हैं इसकी प्लेट। टाइट कर देते हैं। ऑयल गेज डाल देते हैं। कैस्ट्रॉल पावर का ऑयल। देते हैं इसका गेज। हमारी गाड़ी कंप्लीट हो गई है। अब लगाते हैं इसका फ्यूल टैंक। दोस्तों इसमें लगा देते हैं टैंक। इसके 10 नंबर के टंकी के बोल्ट टाइट कर देते हैं। देखो इंजेक्टर की पाइप अभी लगा देते हैं इसके फ्यूल पंप में। ये इसका फ्यूल पंप है। ये पाइप हमने लगा दिया इसमें अच्छे से। ये लॉक हो गया अभी। अब देखो गाड़ी स्टार्ट करते हैं। ये देखो आवाज़ साइलेंट हो गई है। ये पार्किंग लाइट टूटी है। अब इसकी पार्किंग लाइट हम देखो लाए हैं। ये टीवीएस की ओरिजिनल है पार्किंग लाइट। अभी पार्किंग लाइट खोलने के लिए इसको बताता हूँ आपको मैं। लेकिन आपके 8 नंबर की ये 2 नट लगे हुए हैं। ये 2 नट खोलेंगे इसको पहले हम इसको। इसकी वायरिंग निकाल देते हैं। ये देखो इसकी टूटी हुई लाइट लगा देते हैं, पार्किंग की लाइट।
ये फिट कर दिए हमने इसको अच्छे से। अब इसके पीछे से नट लगाते हैं 8 नंबर के, तो नट भी आए उसके नए। दोस्तों मैंने अब इसको अच्छे से टाइट कर दिए हैं दोनों नट इसमें। ये बिल्कुल दोनों अच्छे से टाइट हो गए। अभी ये दोनों नट है, ये बैक उसकी लाइट के, पार्किंग लाइट के लगा देते हैं इसके अंदर। लगा देते हैं दोनों साइड कवर। चल 100 रुपये दिए भाई डालने होते हैं। जैसे प्रूफ लगा देते हैं कि यहाँ पे लगेगा, ठीक लगेगा इसका यहाँ पे देते हैं अच्छे से। पीछे वाला पहिया खोलते हैं, इस पर ब्रेक से ब्रेक माल मारना है। ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है ब्रेक मारने पे। अब ये सबसे पहले खोलने के लिए पहले हम दोनों 2 बोल्ट ये खोलेंगे। पहले इसका ये पीछे वाला छोटा मडगार्ड उतारेंगे और 2 नट ये खोलेंगे। दोस्तों हमने इसको निकाल दिया। अब इसमें मारते हैं, पहिया खोलते हैं इसको। यहाँ पर लगा हुआ है 22 नंबर का नट, आपको दिख रहा है 22 नंबर का नट है। इसको खोलते हैं और 14 नंबर का नट ड्रम पे बोल्ट लगा हुआ, देखो ये रहा है कि ये 14 नंबर का नट है जो सामने लगा हुआ आपको। निकालते हैं भोगली, इसकी निकालते हैं ड्रम प्लेट। ये देखो बिल्कुल ना ब्रेक शू हार्ड हो गए। बाकी में इस पर अभी रेक माल मार देंगे। बाकी देख रहे हो आप इसके अंदर कितनी डस्ट जमी पड़ी है। देखो ये सारा इसमें डस्ट जमा हुई है, ब्रेक शू की डस्ट है जो घिसता है ना उसका। ये है अच्छे से हम कपड़े साफ़ कर देते हैं ताकि ब्रेक आवाज़ ना करे। माल मार देते हैं, दोनों साइड से रेक माल मार दिया अच्छे से बिल्कुल। अब इसको लगा देते हैं। ये हमने लगा दिया इसको अच्छे से। कुछ भी लगा देते हैं, वार्सल इसकी लगा देते हैं और ये 22 नंबर का इसका नट लगा देते हैं। नंबर का बोल्ट अब इसको यहाँ लगा देते हैं ड्रम प्लेट में। अब इसकी ये इसमें रोड फंसा देते हैं। अब ये 14 नंबर का नट इसमें टाइट कर देते हैं। ये भोगली अभी इसका लगा देते हैं नट। ब्रेक टाइट करने उसके हिसाब से हम अब इसको टाइट कर लेंगे। इसका मैंने एक्सल पहिया टाइट कर देते हैं, पहिया वाला। हमारा फुल एक्सल टाइट हो गया, 22 नंबर वाला नट है। अब इसका पीछे का कवर लगाते हैं। 8 नंबर के दोनों नट लगा देते हैं इसमें, तो फुल टाइट कर देते हैं। गाड़ी कंप्लीट हो गई, इस पर लगा देते हैं सीट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।